अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये एलईडी टीवी है। इसका प्रॉब्लम ये है कि इसकी डिस्प्ले ओके है, पिक्चर आ रही है लेकिन इसकी साउंड नहीं आ रही, आवाज़ नहीं आ रही। फिर मैं आपको चेक करवाता हूँ ऑन करके। ये ऑन हो गई है, इसको फ्लैश लगाई हुई है, हम देखते हैं। इसको हम चेक करके देखते हैं। आवाज़ इसकी नहीं आ रही है, मैंने तो चेक की हुई है। ये देखिए, इसकी पिक्चर आ रही है लेकिन आवाज़ इसकी बिल्कुल नहीं आ रही। ये आवाज़ भी 100% है। वीडियो लंबी ना हो, मैंने इसको खोल के रखा हुआ है। मैंने आपको चेक करवाना है कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। छोटा सा 2 मिनट का काम है, आपने वीडियो पूरी देखनी है। इसमें आपको पता चल जाएगा कि इसका जो हम इसके वोल्टेज भी चेक करेंगे, ठीक है, साउंड आईसी के सारे कंपोनेंट चेक करेंगे, तो उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो प्लीज़ आपने वीडियो स्किप नहीं करनी, पूरी देखनी है। चलिए मैं इसको पहले खोल लेता हूँ, ऑफ़ कर ले। अच्छा जनाब, ये मैंने खोल लिए। अब इसमें मैंने चेक कर लिए। चाहता हूँ वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, इसलिए मैंने पहले से ही इसको ये आपके सामने ही चेक करते हैं, वीडियो लंबी ना हो और आपका टाइम बच जाए। इसको लगाएंगे, इसको चेक करेंगे कि इसकी साउंड आईसी में वोल्टेज पूरे आ रहे हैं। इसको 20 वोल्ट पे रखेंगे हम। ये देखें, इसके 12 वोल्ट आ रहे हैं। और यहाँ पे चेक करेंगे हम, हाँ यहाँ पे भी आईसी के वोल्टेज पूरे आ रहे हैं। आईसी हमारा लगता है मुझे ठीक है। इसमें छोटी सी प्रॉब्लम होती है, इसका आपने ये चेक करना है कि यहाँ पे आईसी का एक ट्रांजिस्टर लगा होता है। मीटर को आपने बजर रेंज पे रख के, तो आपने इसको ये चेक करना है कि यहाँ पे जो आईसी के साथ कनेक्ट हो, ये छोटा ट्रांजिस्टर है। मैं आपको थोड़ा क्लोज करके बताता हूँ। ये वाला ट्रांजिस्टर है, ठीक है। इसमें ये होता है कि अक्सर जब इसमें सॉफ्टवेयर हो या इसका जो म्यूट हो जाता है, उस वजह से ये म्यूट हो जाता है। अब ये इसके साथ ये देखें, आपने कोई और ट्रांजिस्टर नहीं निकालना जो इसके साथ अटैच हो, जो कनेक्ट हो, ताकि वही वाला आपने निकालना है। ये आप हीट गन के साथ इसको निकालेंगे।
इसके बाद चेक करेंगे कि साउंड इसकी आएगी या नहीं। ये मैंने निकाल दिए। ये छोटा सा है आपके सामने। ये इसको इधर साइड पे छोड़ देते हैं। अब इसको हम लगा के चेक करते हैं आवाज़ आती है या नहीं। अच्छा, ये तो अब ठीक हो गई है। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि कौन सा वाला जो है ट्रांजिस्टर कंपोनेंट हमने उतारा है। ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये वाला उतारा है और इससे हमारी साउंड ठीक हो गई है। ठीक है, तो थैंक यू गाइस।